ऑडियो बुक नावल अ गर्ल विद अ ब्लैक अम्ब्रेला चैप्टर 10। पिछले चैप्टर में हमने जाना कि एंडी एक ख्वाब देखता है और उस ख्वाब में वो रोज़ को बड़ी तकलीफ़ में पाता है। जब एंडी रोज़ के घर उसकी खैरियत जानने के लिए जाता है तो वहाँ उसको रोज़ की असल शनाख्त के बारे में पता चलता है। आइए अब हम देखते हैं कि आगे इस नावल में क्या होगा। Chapter 10 First line. Andy returned. Andy वापस आया. He sat down on the chair and wrote the whole story of Rose, but he did not mention the name of Rose anywhere in the story. He gave it the title A Girl with a Black Umbrella, a Mystery, but after thinking for a few minutes he changed the title into A Mystery into My Love. एंडी वापस आता है। वो कुर्सी पे बैठता है और रोज़ की सारी कहानी को लिखता है, लेकिन वो कहीं भी ये ज़िक्र नहीं करता कि वो कहानी बयान कर रहा है रोज़ की। वो फिर उस कहानी को टाइटल देता है अ गर्ल विद अ ब्लैक अम्ब्रेला, अ मिस्ट्री, एक राज। और फिर काफ़ी देर सोचने के बाद वो एक राज को मेरी मोहब्बत में तब्दील कर देता है। He leaned back on his chair and remembered the time that he spent with Rose by closing his eyes. He still did not want to believe that Rose is dead and died many years ago. वो अपनी कुर्सी पर झुकता है और उस वक्त को याद करता है जो उसने रोज़ के साथ गुजारा था अपनी आंखें बंद करके। उसे अभी भी यकीन नहीं आता कि रोज़ मर चुकी है और कई सालों पहले उसकी मौत हो चुकी है। Abruptly, without any intention, he again entered the world of dreams. Things again started fading and the trees were calm. He saw the shine of the tip of an umbrella. He rushed forward. अचानक से बग़ैर किसी इरादे के वो दोबारा से ख्वाबों की दुनिया में दाखिल हो जाता है। चीज़ें दोबारा से गायब होना शुरू हो जाती हैं और दरख्त बिल्कुल पुरसकून थे। वो वहाँ पर छतरी की चमकीली नोक को देखता है और फिर दौड़ पड़ता है। रोज़! ही शाउटेड फ्रॉम द डिस्टेंस। वो दूर से चीखता है, रोज़! रोज़, इज़ दैट यू? रोज़, क्या ये आप हो? शी टर्न बैक एंड सॉ हिम। वो पीछे मुड़ती है और वो उसे देख लेती है। एंडी! Rose, the old lady, tell me it's not true. Tell me what the old lady said was a bunch of misperception. I would believe the unbelievable, but I would never believe that you are dead. रोज़, वो बूढ़ी औरत, मुझे कह दो कि वो सच नहीं है। मुझे कह दो कि जो चीज़ उस बूढ़ी औरत ने कहा वो एक गलत फहमी का मजमूआ था। मैं नाकाबिल यकीन चीज़ पर यकीन कर लूँगा, लेकिन ये नहीं यकीन करूँगा कि आप मर चुकी हो। Andy, whatever the old lady has said is true. I am a dead person. You met a shadow, not a girl. I am nothing more than a shadow. Andy, उस बूढ़ी औरत ने जो भी कहा वो सब कुछ सच है। मैं एक मुर्दा इंसान हूँ। तुम किसी लड़की से नहीं मिले, बल्कि एक साए से मिले। मैं साए से ज़्यादा और कुछ भी नहीं हूँ। But why you did not tell it by yourself? Why did you play with my emotions? Do you also play with the emotions of others? लेकिन क्यों? आपने क्यों मुझे नहीं बताया? आप क्यों मेरे जज्बात के साथ खेली? क्या आप दूसरों के जज्बात के साथ भी खेलती हो? I did not play with anyone. For years I have been seen, but I never talk with anyone except you. मैं किसी के साथ नहीं खेलती। कई सालों से लोग मुझे देखते आए हैं, लेकिन आज तक मैंने किसी से बात नहीं की सिवाय आपके। Why me? मैं ही क्यों? For years I have seen people arriving and leaving, but there was no one who was like you, a true admirer and worshipper of this place. You were just like me. Remember the first day when you spread your arms and pretended to be flying? That was the moment when I realized that he is the one who sees the same as I do. He is the one who feels as I do. That is why I came in front of you. But when I realized that you were falling in love with me, कई सालों से मैंने लोगों को देखा है यहाँ पर आते हुए और जाते हुए, लेकिन कोई भी ऐसा नहीं था जो आपकी तरह था, जो इस जगह से इतनी मोहब्बत करता था। अब आप बिल्कुल मेरी तरह हो। याद करो वो पहला दिन जब तो आपने अपनी बाहें फैलाईं और आप दिखावा कर रहे थे उड़ने का। वो एक लम्हा था जब मुझे एहसास हुआ कि ये बिल्कुल वही है जो वो चीज़ देखता है जो मैं देखती हूँ। जो चीज़ ये महसूस करता है वही चीज़ मैं महसूस करती हूँ, इसीलिए मैं आपके सामने आई। लेकिन जब मुझे अंदाज़ा हुआ कि आप मेरी मोहब्बत में गिरफ़्तार हो रहे हैं, फॉलिंग इन लव,
How do you know that I was falling in love with you? I never confessed my love. मोहब्बत में गिरफ़्तार? आपको कैसे पता कि मैं आपकी मोहब्बत में गिरफ़्तार हो रहा था? मैंने तो अपनी मोहब्बत का एतराफ़ कभी नहीं किया। एंडी द पोएम, your poem, The Garden and the Sweet Bird. I lied. I understood that poem clearly. Garden was Eastshire and Sweet Bird was me. Am I right? Andy आपकी नज़म, वो बाग और वो स्वीट बर्ड। मैंने झूठ बोला था, मुझे वो सारी नज़म समझ आ गई थी। गार्डन ईस्ट शायर था और वो स्वीट बर्ड मैं ही थी। क्या मैं सही कह रही हूँ? एंडी looked around, raised his right hand and then dropped it. एंडी ने इधर उधर देखा, अपने दाएं बाजू को हवा में बुलंद किया और फिर गिरा दिया। या यू आर राइट, आई डिड फॉल इन लव विथ यू बट नाउ आई विल ओनली हैव टू लिव विद दिस पेन एंड रिग्रेट। हाँ, मैं आपकी मोहब्बत में गिरफ़्तार हो गया था। मैं आपसे मोहब्बत करने लगा था, लेकिन अब मैं अपनी ज़िंदगी जीऊँगा इस दर्द और पछतावे के साथ। दैट आई फॉल इन लव विद अ गर्ल हु डाइड मैनी ईयर्स अगो, कि मैं एक ऐसी लड़की की मोहब्बत में गिरफ़्तार हुआ जो कई सालों पहले मर चुकी है। डोंट से लाइक दैट। आई विल बी प्रेजेंट विद यू फॉर द रेस्ट ऑफ योर लाइफ। आई विल बी प्रेजेंट विद यू व्हेन यू विल सी द ट्विलिट। आई विल बी प्रेजेंट विद यू व्हेन यू विल सी द ब्लॉसमिंग ऑफ फ्लावर्स। आई विल बी प्रेजेंट when you will see the last glow of fire, when you will see the birds returning to their nest. Andy, I am present in you and you are present in me. We will be together. We will laugh at the same thing. We will weep at the same thing. Come close to me and wipe your tears. ऐसा मत कहो, मैं आपके साथ रहूँगी सारी ज़िंदगी। मैं आपके साथ रहूँगी जब आप शिफ़क़ को देखोगे। मैं आपके साथ होंगी जब आप फूलों को खिलता हुआ देखोगे। मैं आपके साथ होंगी जब आप आग की आखिरी चमक को देखोगे। मैं आपके साथ होंगी जब आप परिंदों को उनके घोंसलों की तरफ मुड़ता हुआ देखोगे। एंडी, मैं आप में मौजूद हूँ और आप मुझ में मौजूद हैं। हम एक साथ रहेंगे, हम एक साथ चीज़ों पे हंसेंगे, हम एक साथ रोएंगे। मेरे करीब आओ और अपने आंसुओं को साफ़ करो। ही मूव टूवर्ड्स हर, वो उसकी तरफ चल के जाता है। होल्ड माई हैंड्स एंड क्लोज योर आइज, मेरे हाथ पकड़ लो और आंखें बंद कर दो। एंडी एंड रोज क्लोज देयर आइज एंड दे बोथ फ्लाई इन द स्काई लाइक बर्ड्स इन द ड्रीम विद इन द ड्रीम। एंडी और रोज अपनी आंखें बंद कर लेते हैं और वो परिंदों की तरह आसमानों में उड़ते हैं, ख्वाब के अंदर एक ख्वाब में। वॉच एंडी, हाउ विंड इज़ टेकिंग अस टू द एंड ऑफ द स्काई, शी सेड। देखो एंडी, कैसे हवा हमें आसमान के अंत तक लेके जा रही है। रोज़ कहती है, यस आई कांट बिलीव आई एम फ्लाइंग इन द एयर बट वेयर आर यू। ओ हाँ, मुझे यकीन नहीं होता कि मैं उड़ रहा हूँ, मैं हवा में उड़ रहा हूँ, लेकिन आप कहाँ हो? फाइंड मी एंडी, आई एम जस्ट बिसाइड यू। मुझे ढूंढ लो एंडी, मैं बिल्कुल आपके पास हूँ, इधर देखो। यस आई हैव फाउंड यू। हाँ हाँ, मैंने आपको ढूंढ लिया है। Wind dishevelled their hair, they passed through the silver lines of the white clouds, they were flying higher than the birds. हवा उनके बालों को बिखेर देती है, वो सफ़ेद बादलों के पास से गुज़रते हैं, वो परिंदों से भी ऊंचे उड़ रहे थे उस वक्त। They forgot that they were humans, not birds, and then the striking of the gong was heard, the gate of the paradise was opened. वो इस चीज़ को भूल गए कि वो परिंदे नहीं बल्कि इंसान थे। फिर एक बड़े से गोंग के बजने की आवाज़ आई और फिर जन्नत का दरवाज़ा खुल गया। एंडी, आई हैव टू गो नाउ, द एंजल्स आर कॉलिंग मी। एंडी, मुझे अब जाना है, फरिश्ते मुझे बुला रहे हैं। लेट देम वेट रोज़, लेट देम वेट। रोज़, उन्हें इंतज़ार करने दो, उन्हें इंतज़ार करने दो। A giant horn was blown by the angels to call all the noble soul from the world. The noble soul returned like light. एक बड़ा सा सायरन बजाया गया फरिश्तों की तरफ से और सारी पाकीज़ा रूहें दुनिया से वापस आना शुरू हुई। पाकीज़ा रूहें लाइट की तरह वापस आ रही थीं। आई हैव टू गो नाउ एंडी, आई हैव टू गो नाउ। मुझे अब जाना है एंडी, मुझे अब जाना है। प्लीज़ डू नॉट लीव माई हैंड्स, एंडी सेड। मेहरबानी करके मेरे हाथों को मत छोड़ो। एंडी ने कहा, फॉर ऑल माई लाइफ आई हैव लव टू मैन, माई फादर एंड यू एंडी। शी फाइनली कन्फेस्ड हर लव। सारी ज़िंदगी मैंने दो मर्दों से मोहब्बत की, एक मेरे वालिद और एक आप एंडी। आखिरकार उसने भी अपनी मोहब्बत का एतराफ़ कर लिया। रियली रियली यू लव मी रोज़, क्या वाकई में आप मुझसे मोहब्बत करती हो रोज़? I don't know when I drank
the potion of love, but I can feel its power in me. Please leave my hands, otherwise I would burst into tears, she said. मुझे नहीं पता मैंने कब मोहब्बत का अर्क पी लिया, लेकिन मैं इसकी ताकत को अपने अंदर महसूस कर सकती हूँ। मेरे हाथों को छोड़ दो, वरना मैं आंसुओं से फूट पड़ूंगी। उसने कहा, I will leave your hands, but how I will nourish the sapling of love that has grown in me. I think I have to cut it down now. मैं आपके हाथ तो छोड़ दूंगा, लेकिन मैं कैसे मोहब्बत की उस नन्हे पौधे को परवान चढ़ाऊंगा जो मेरे अंदर अभी अभी उगा है। मेरे ख्याल से मुझे अब उसको काट डालना चाहिए। Don't cut it down, nourish it with memories, water it with tears, एंडी। इसे काटो मत, इसे यादों के साथ परवान चढ़ाओ, इसे आंसुओं के साथ पानी दो, एंडी। बट फॉर हाउ लॉन्ग, लेकिन कितनी देर तक? सी दो स्टार्स इन द स्काई, उन आसमान में सितारों को देखो। Whenever our tree of love will begin to shed leaf, for one moment, just for one moment, Andy, you have to look toward the stars and have to believe it in your heart. उन आसमान में सितारों को देखो, जब भी हमारे मोहब्बत का दरख्त से पत्ते गिरने लगेंगे, सिर्फ़ एक लम्हे के लिए एंटी, सिर्फ़ एक लम्हे के लिए आपने सितारों की तरफ देखना है और अपने दिल में ये यकीन करना है कि that I'm watching you, the tree of love will again turn green. Will you do it, Andy? कि मैं आपको देख रही होंगी और मोहब्बत का हमारा दरख्त दोबारा से सब्ज़ हो जाएगा। क्या आप ऐसा करोगे, एंडी? आई विल डू इट रोज़, आई विल डू इट फॉर माई होल लाइफ। मैं ऐसा करूँगा रोज़, मैं ऐसा सारी ज़िंदगी के लिए करूँगा। ही लेफ्ट हर हैंड्स एंड शी फ्लू टूवर्ड्स द गेट ऑफ पर द पैराडाइज। उसने उसके हाथ छोड़ दिए और वो उड़कर जन्नत के दरवाजे से दाखिल हो गई। A thousand times goodbye, we will meet again, we will meet again, Andy, we will live forever. हज़ार दफ़ा अल्लाह हाफिज़, हम दोबारा मिलेंगे एंडी, हम दोबारा मिलेंगे और हम हमेशा के लिए रहेंगे। Their eyes were half blinded by the tears. उनकी आंखें आधी अंधी हो चुकी थीं आंसुओं से। एंडी saw her till the last moment when she entered the paradise. एंडी ने उसको आखिरी दफ़ा देखा जब वो जन्नत के दरवाज़े से दाखिल हुई। Angels closed the gate of the paradise and Andy's eyes opened up. फरिश्तों ने जन्नत के दरवाज़े को बंद कर दिया और एंडी की आंखें खुल गईं। तो इसी के साथ अ गर्ल विद अ ब्लैक अम्ब्रेला नावल के चैप्टर 10 का इख्तिताम होता है।